टू माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। और मैं हूं सोनी और आज की वीडियो भी मेरी सिंजिंग चैलेंज पे ही है, क्योंकि मैंने वो जो वीडियो करी थी वो आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया। उसमें मुझे रिक्वेस्ट आई है कि आप चिली पाउडर के साथ सिंजिंग चैलेंज कीजिए। तो उस दिन तो मुझे कोई भी छींक नहीं आई थी रेड चिली से, तो आज मैंने लिया है चिली पाउडर, वो भी रेड। तो देखते हैं आज मुझे छींक आती है नहीं आती है, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि आज मुझे डेफिनेटली छींक आने वाली है। उस दिन की वीडियो में तो बिल्कुल ही नहीं आई थी, मैंने हर तरह से कोशिश करी थी बट नहीं आई थी। आज की वीडियो में ज़रूर आएगी मुझे छींक। तो चलिए एंजॉय कीजिए, और आप लोग के सामने मैं कर रही हूँ, आप भी एंजॉय कीजिए। और उसके लिए मैंने ले रखा है ये चिली पाउडर, वो आप देख सकते हैं। और ये भी एवरेस्ट का तीखा लाल है ये। ओह, चलिए कैसा होता है आज का देखते हैं, ठीक है। और उसके लिए मैंने आज भी हैंकी ले रखा है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखते हैं आज मुझे छींक आती है रेड चिली पाउडर से कि नहीं आती है, बट स्पाइसी सी बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है। उस दिन तो थोड़ा कम आ रहा था, आज मुझे ज़्यादा ही आ रहा है। तो चलिए गाइस एंजॉय करते हैं। तो गाइस मुझे कोई भी छींक नहीं आ रही है, क्योंकि मुझे सच में छींक मेरे को बहुत कम आती है, रियल छींक आती है मुझे। और आज भी मुझे नहीं आ रही, बल्कि इतना स्पाइसी मैंने चिली पाउडर लिया जो मैं इतना भी डाल देती हूँ सब्जी में, काफ़ी ज़्यादा तीखा हो जाता है। बट इतनी तीखी मिर्च से भी मुझे छींक नहीं आ रही है, सोचने वाली बात है। एक बार और ट्राई कर लेती हूँ, आप लोग के सामने एंजॉय कीजिए। देखिए मैं पूरा नाक तक इसमें डाल दे रही हूँ, फिर भी मुझे कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है। अब देखिए मैं बहुत कैमरा को पास में लाके कर रही हूँ, देखिए। छींक तो नहीं आएगी, बट मेरा इतना एरिया जो है ना वो काफी ज्यादा, आप समझ सकते हैं क्या होगा मेरे इतने एरिया को। बट छींक नहीं आ रही, मैं लास्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। अगर नहीं आती है छींक तो समझ जाइए मुझे किसी भी चीज से छींक नहीं आने वाली है। तो गाइस रियली मुझे छींक नहीं आई, इतना सा भी इफेक्ट नहीं हुआ आज मुझे, बल्कि इतनी तीखी मिर्च ले रखी है। तो गाइज कैसी लगी आज की वीडियो जरूर बताइएगा कमेंट करके। और प्लीज़ अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर वो मेरी जो वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी पाना है तो उसके लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो कैसी लगी आज की वीडियो जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।